रुक जा, हर छींक या खुजली में सेटजीन लेना सही नहीं है। ये एलर्जी में इस्तेमाल होने वाली मेडिसिन है। इसमें सेटरिजीन होता है जो एलर्जी सिम्टम्स जैसे स्नीजिंग, रनी नोज और इचिंग में दिया जाता है, लेकिन इसे बार बार खुद से लेना सही आदत नहीं है। अगर रैश, स्वेलिंग या ब्रीदिंग प्रॉब्लम दिखे तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। किसी भी दवा का उपयोग डॉक्टर की सलाह से ही करें। इस रियल को उन लोगों के साथ शेयर करें जो हर छींक में तुरंत एलर्जी की गोली ले लें। कंट्रोल से बाहर हो, मैं हूँ डापाग्लिफ्लोजिन। किडनी में SGLT2 को ब्लॉक करता हूँ ताकि एक्स्ट्रा ग्लूकोज वापस ब्लड में ना आए और शुगर लेवल स्टेबल रहे।